Hey, what is going on guys? कैसे हैं आप सभी लोग? वेलकम टू माय अनदर गेम प्ले वीडियो। आज हम लोग खेलेंगे IAF एक कट अबाउ, जिसमें हम लोग इजी से हार्ड लेवल करेंगे और हर एक लेवल में 10 प्लेन होंगे और हर एक मोड में हमें, मान लीजिए आज मैं 5 प्लेन करूँगा, कल मैं 5 प्लेन करूँगा, कल 10 करूँगा, क्योंकि 5 इजी के और 5 हार्ड के। फिर परसों में ऐसे ही सीक्वेंस होगा। ठीक है, पहले हॉक लैंडिंग। गाइस, एंड तक रुकना। आज मैं अपना फेस रिवील करूँगा। उसके लिए आपको आप प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, बेल आइकन को तोड़ देना, जो कुछ मैं कर देना। सब्सक्राइब और लाइक जरूर करना, मैं आपको प्यार करता हूँ भाई। और व्यू तो भाई बहुत होने चाहिए। सच बोल रहा हूँ, मैं रो दूँगी। ये वीडियो थोड़ा सा छोटा होगा, तो कोई कुछ ना बोले। अरे यार, एक तो अब मन भी नहीं कर रहा वीडियो बनाने का। अभी ये तीसरी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। 2 रिकॉर्डिंग में घटिया कंप्लीट हो गई, 2 रिकॉर्डिंग फेल हो चुकी थी मेरी। और ये बहुत छोटा वीडियो होगा, क्योंकि इसमें सिर्फ 5 प्लेन करनी है। ये बहुत छोटा वीडियो होगा, ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट का होगा। और उस 5 मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट में प्लेन का होगा। और फिर बाद में अपने लड़ाएंगे। कमेंट्स में बात करना। मैं आप लोग लाइव किसी दिन आऊँगा। और उस दिन आप लोग कमेंट्स भी डाला करो भाई। ATC can we land? भाई सुंदर लैंडिंग करवा ली। दिखाएं, देखो। चलो भाई, अब बारी अपाची की। भाई मेरा पहला वीडियो इतना घटिया बन नहीं होगा। हाँ भाई, गाइस कल आप सबको भी स्कूल जाना पड़ेगा, हमें भी जाना। और स्कूल जाने का ऑलमोस्ट मतलब 10 बजे है, 1 ही मिनट बाकी है। अब अपन लोग चल जाएंगे 4 मिनट 15 सेकेंड। वाह शायरी। अब हम लोग कर गए रैंड 4 मिनट 15 सेकेंड। मजा आ रहा है भाई, कुछ बोल रहे हैं। पाँच मिनट।
वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग IAF इक्कट अबव पार्ट 1। और चलो, आपको एक सरप्राइज चाहिए था ना, मैंने जैसे कि वादा किया है कि इस वीडियो में मैं आपको अपनी फेस रिवील करके दिखाऊंगा। चलो, कैसा दिख रहा हूँ कमेंट पे जरूर बताना भाई। और चलिए, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे प्रियांश। तन दन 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 na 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 Thanks for watching.